पोस्टर तक आशिकार ये है 87 का आशिकार और ये है 8500 सुपर आशिकार और इसका मुझे में डिफरेंट ये कहता हूँ ये इसका मोस्टर नाम के होता है। आप जब बोल में जाएगा ताकि हम दोनों गाड़ियों की आपस में फाइट और रेस कराएंगे और टक्कर भी कराएंगे और ये देखेंगे टक्कर करा वहाँ पे कोई गाड़ी टूटी है या नहीं टूटी। अगर ये नहीं टूटी तो ये विनर होगी, अगर ये नहीं टूटी तो ये विनर होगी, अगर ये नहीं टूटी तो ये विनर होगी। वैसे तो ये गाड़ी बहुत तेज भागती है ये भी, और ये बहुत स्लो भागती है अगर इसको उल्टा चलाएं तो, पर इसलिए मैं जब भागते हैं तो मज़ा आ जाता है। चलो गाइस अब हम ऐसे करते हैं, इसको अनबॉक्स करते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ, पहले हम मोस्टर आशिकार को अनबॉक्स करते हैं। एक दो तो किया है, इसको कर लेते हैं अनबॉक्स। अब इसको खोलते हैं। मैं आपको सारी चीज़ों को बता दूंगा कि यहाँ सिक्का होता है, ये गिर गया था सिक्का और ये आज शिकार। यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे इसका पेट्रोल डलता है। मैं बताता हूँ इसका पेट्रोल का, इसका पेट्रोल हो रहा है पानी। यहाँ से अगर इसका पानी यहाँ पे ख़त्म हो जाए तो यहाँ से धुआं निकलता है, वो भी नहीं चलता। और ये इसके बड़े बड़े टायर हैं। हम मोस्टर जीप को टेस्ट करते हैं। चलो गाइस अब इसको नीचे रखते हैं, वो तो भारी है। चलो मैं आपको एक बार बता देता हूँ। ये मैं आपको ऑटो में रात के दिखाता हूँ, पर थोड़ा पीछे जाता हूँ फिर दिखाता हूँ। ये देखो गाइस वहाँ निकला ब्लू कलर का। अभी कम हो जाएगा, सब ज़्यादा हो जाएगा। अब मैं आपको इसका डांस दिखाता हूँ।